आएगी। ए सुनो, हाँ? तुम्हारा भाई आ रहा है, कुछ खाने को मंगाना है? भाई आ रहा है? हाँ। एक काम करो, पिज्जा, बर्गर, मोमो और कोल्ड ड्रिंक मंगा लो। हाँ सुन लिया साले साहब, पिज्जा, बर्गर, मोमो और कोल्ड ड्रिंक लेते आना। हाँ हाँ हाँ, आपकी बहन ने मंगाया है, ठीक है। ये सब कुछ मेरे भाई से मंगा रहे हो? अब वो आ रहा है तो वही लाएगा, इसी बहाने हम भी खा लेंगे। no, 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 no.